लगता है यहाँ पे घमासान युद्ध होने वाला है दोस्तों। तो यहाँ पे पतलू के पास कौन कौन से सोल्जर है, चलो देखते हैं। पतलू के पास यहाँ पे एक हेलीकॉप्टर है जिसके ऊपर मशीन गन लगी हुई है। वाह, यहाँ पे एक उसके पास ग्रेनेड वाला सोल्जर भी है। और यहाँ पे एक टैंक है जिसके ऊपर मिसाइल लगी हुई है। और यहाँ पे एक जीप है जिसके ऊपर मशीन गन लगी हुई है। और इसके ऊपर एक राइफल वाला सोल्जर भी है। वाह, यहाँ पे एक जेट प्लेन है जिसके ऊपर दो दो बड़े बड़े मिसाइल लगे हुए हैं। अब मोटू के पास कौन कौन से हथियार है, यहाँ पे मोटू के पास एक सोल्जर है जिसके हाथ में मशीन गन है। वाह, यहाँ पे एक टैंक है जिसके ऊपर मिसाइल लगी हुई है। वाह, और ये क्या, यहाँ पे तो एक टैंक है। वाह, ये टैंक तो बहुत बड़ी है और बहुत खतरनाक भी लगती है। वाह, और यहाँ पे एक टॉमी गन लेके बंदा बैठा हुआ है। वाह, मोटू पूरी तैयारी में आया हुआ है। यहाँ पे एक हेलीकॉप्टर है जिसके ऊपर मिसाइल लगी हुई है। और यहाँ पे एक फाइटर प्लेन भी है। वाह, बहुत बढ़िया। मशीन गन वाले सोल्जर और पतलू के ग्रेनेड वाले सोल्जर को उड़ा दो, जाओ। ठीक है सर, अभी गिराता हूँ। और ये गया हेलीकॉप्टर। अब तुम जाओ और मोटू के दोनों सोल्जर्स को गिरा दो, जाओ। ठीक है सर। और ये वाह, ये क्या, हेलीकॉप्टर ने तो और एक निशाना ले लिया है। और ये भी गया। पतलू ज्यादा खुश मत हो, अब देखो हमारे हेलीकॉप्टर की बारी है। जाओ हेलीकॉप्टर, मिसाइल वाले टैंक को गिरा दो, जाओ। ठीक है सर, अभी जाता हूँ। और ये क्या, इसने तो टैंक के ऊपर हमला कर दिया और ये टैंक के पास चला गया है और इसने टैंक को गिरा दिया। वाह, इसने टैंक को नीचे गिरा दिया और ये वापस अपनी जगह पे पहुंच गया। वाह, तू ये तूने ठीक नहीं किया। अब जाओ मेरे हेलीकॉप्टर और उसकी भी टैंक को गिरा दो, जाओ। ठीक है सर। मिसाइल वाले टैंक को गिरा दिया। वाह, चलो अब देख मेरी टैंक का कमाल। टैंक, जाओ और जीप के ऊपर सोल्जर और जीप दोनों को एक साथ गिरा दो, जाओ। ठीक है सर, अभी गिराता हूँ। और यहाँ पे बड़ी वाले टैंक और इसने निशाना ले लिया है। और ये इसने दोनों को गिरा दिया, सोल्जर को काफी दूर तक फेंक दिया है। वाह मोटू, तूने मेरे दो सोल्जर को गिराया, अब मैं तेरे दो सोल्जर को उड़ाऊंगा। देख अब मैं क्या करता हूँ। जाओ जेट प्लेन यहाँ से उड़ान भरो और उसके टैंक और उसके हेलीकॉप्टर दोनों को उड़ा दो, जाओ। और यहाँ से जेट प्लेन ने उड़ान भर ली है। और ये क्या, जेट प्लेन ने सबसे पहले टैंक का निशाना लिया है। और ये टैंक के ऊपर निशाना ले लिया है। और ये टैंक गई, और इसने तो इसको उल्टा कर दिया, पूरे टैंक को ही उल्टा कर दिया। वाह, अभी तेरी बारी है। और इसने वापस से हेलीकॉप्टर का निशाना ले लिया है। और ये हेलीकॉप्टर के ऊपर बढ़ता हुआ और ये हेलीकॉप्टर को भी गिरा दिया। वाह वाह, ये तो बहुत खतरनाक है। और ये वापस अपनी जगह पे जाता हुआ। चलो अब खेल खत्म करने का समय हो गया है। हाँ, जाओ मेरे जेट प्लेन और उन दोनों के ऊपर मिसाइल से हमला कर दो। हेलीकॉप्टर और उसके एयरक्राफ्ट दोनों को गिरा दो, जाओ। जाओ मेरे जेट प्लेन, जाओ। ठीक है सर, अभी जाता हूँ। ले लिया है। सबसे पहले इसने हेलीकॉप्टर के ऊपर निशाना लिया है और ये हेलीकॉप्टर के ऊपर बढ़ता हुआ और ये गया। ओ, इसको तो उल्टा कर दिया। वाह, और ये क्या, ये तो वापस से घूम रहा है। वाह, और इसने वापस से एक निशाना ले लिया है बड़े से एयरक्राफ्ट के ऊपर। और ये बड़ा से एयरक्राफ्ट के ऊपर गया रॉकेट और ये गया, इसने इसको भी उल्टा कर दिया। वाह, ये तो बहुत खतरनाक है।
और ये वापस अपनी जगह पे जाता हुआ। अरे नहीं, मेरा पूरा बेस कैंप बर्बाद कर दिया। हाँ, देखा मोटू से पंगा लेने का नतीजा। हा हा हा।